हेलो दोस्तों, आज एक इफ़ेक्टिव साइनस रिलीफ मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। अगर आपको साइनसाइटिस, नाक बंद रहना, सर दर्द, सांस लेने में दिक्कत, बार बार छींके आना, ठंड लगते ही नाक ब्लॉक हो जाता है तो आप यह मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। यह मेडिसिन बॉडी को नेचुरल हीलिंग प्रोसेस को सपोर्ट करती है और म्यूकस ब्लॉकेज को हल्का करने में मदद करती है। और ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। हेल्थ और होम्योपैथिक से जुड़ी और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ।